नमस्कार दोस्तों, माय यूट्यूब चैनल बोरवेल डीलिंग में आप लोगों का स्वागत है। दोस्तों आज हम लोग आए हैं न्यू पॉइंट में और न्यू पॉइंट जस्ट स्टार्ट ही होने वाला है। तो हम अभी दिखाते हैं आप लोगों को ये बोर गाड़ी जो कि अभी लग गया है पॉइंट में। अब सिर्फ चालू करने की देरी है दोस्तों। और ये अपना भाई डीजल मार रहा है। जस्ट ये डीजल मरा जाएगा, उसके बाद पॉइंट स्टार्ट होगा। कैसे भाई? जस्ट ये डीजल मरा रहा है दोस्तों। यहाँ का जो डीजल है वो पाइप के जरिए से वो मेन गाड़ी पे जा रहा है, सपोर्ट गाड़ी पे। ठीक है, तो जस्ट नाउ पॉइंट स्टार्ट होगा। तो बने रहे हमारे यूट्यूब चैनल के साथ और देखते रहें बोरवेल डीलिंग इन वर्ल्ड। तो दोस्तों अभी हम लोग रात ऊपर चढ़ा रहे हैं। जस्ट शुरू पॉइंट हुआ है अभी। तो ये देख सकते हो राड ऊपर चढ़ गया है। अब हम लोग वो टीन वाला मुंडी वाला ब्रह्मा लगाएंगे और ब्रह्मा लगाने के बाद दोस्तों अभी जस्ट नाव खुदाई चालू करेंगे। तो बने रहे हमारे यूट्यूब चैनल के साथ। मिला ही ना भी खिंचा गई। ये कक्का लगा का बताऊं मैं, कक्का कोंडा। पहली कर रहे हो तो नहीं उठा रहे। चला था लेकिन बुझा जा रहा। जला देगा। हाल उठे हैं दक्षिणा धरे धरे घूमत रहे। चालू कर नहीं है बोर में। भारी आवाज गलवा जाएगी। नहीं पर 2 बजे उठे होता है। 4 बजे गाड़ी पर नरिया तो 4:30 बजे को नहीं करें। टाइमिंग एकदम पक्का
सुनील भाई हमारा डीलर साहब अभी नारियल तोड़ दिया है, हम स्टार्ट करेंगे। स्टार्ट करने वाले हैं इसका। लेबर लोग हैं भाई साहब, इसको मस्ती के लिए लगा है। लाइक करे गदा लाइक करे दोस्तों, गदा लाइक करे।
घास में भी ना तो ये रुक के कपड़ा रुआ
बंद हो गया ना।